जियो के नए रिचार्ज प्लान को देखकर मोबाइल यूजर्स के बीच काफ़ी उथला पुथली मची हुई है, क्योंकि जो जियो है वो अचानक अपने प्लान में 25% तक की वृद्धि कर देता है और ये सबसे ज़्यादा हो जाता है। क्योंकि गाइस, जो रिचार्ज 449 में होता था वो अभी 209 में होगा और जो रिचार्ज 199 में होता था वो रिचार्ज 249 में होगा। तो दोस्तों ये काफ़ी बड़ा फासला है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो जो जियो यूज़र हैं वो उसे छोड़कर कोई दूसरा सिम पकड़ने लगेंगे। लेकिन दोस्तों, आप लोगों के लिए खुशी होने वाली है और आप लोगों ने इसके बारे में इंस्टाग्राम पर तो कई सारे रील देखे ही होंगे कि जो BSNL है वो काफ़ी सस्ता रिचार्ज दे रहा है। तो चलिए आखिर जानते हैं कि BSNL का रिचार्ज कैसा होगा और इसका जो प्लान है वो किस प्रकार से काम करेगा। दोस्तों, जानकारी के मुताबिक पाया गया कि BSNL ने अपने 4G नेटवर्क को देश भर में फैलाने के लिए टाटा को एक बड़ा ठेका दिया है और इस ठेके के तहत टाटा समूह BSNL के लिए 4G नेटवर्क बिछाने का काम करेगा और जियो और एयरटेल के मुकाबले में पिछड़ रही BSNL अब टाटा समूह के साथ ताला ठोकने जा रही है और BSNL की 4G सर्विस के समूह को इस हद तक पहुंचाने के लिए टाटा को दे दिया गया है और अब जियो और एयरटेल के लिए टेंशन बढ़ने लगी है। क्योंकि दोस्तों, BSNL ने देश भर में अपने 4G नेटवर्क को फैलाने के लिए टाटा समूह को कई हज़ार करोड़ रुपए दिए हैं और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के नेतृत्व वाली कंसोर्टियम का ऐलान 22 मई को किया गया था और BSNL ने 15,000 करोड़ रुपए का एडवांस परचेस ऑर्डर भी जारी कर दिया है और इस डील के तहत टाटा समूह देश भर में 1 लाख टावर लगाने का काम करेगा। लेकिन दोस्तों, आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिरकार BSNL किस तरह से हमारे लिए फायदेमंद हो सकता है। तो जियो, एयरटेल और वी यानी आइडिया अपने रिचार्ज प्लान की कीमतों में बढ़ोतरी करते ही जा रही है। लेकिन BSNL अब भी पुरानी कीमतों पर ही अपने रिचार्ज प्लान ऑफर कर रही है। यहाँ हम BSNL के 28 दिन वैधता वाले रिचार्ज प्लान की जानकारी देने वाले हैं। लेकिन रुको जरा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों, जहां पर जियो 1 महीने के रिचार्ज को 249 में दे रहा है, वहीं पे BSNL 139 यानी कि 139 रुपये में पर डे 1.5 GB डेटा देगा और अनलिमिटेड कॉल, और वो भी 1 महीने के लिए। और वहीं अगर आपको 2 GB डेटा चाहिए तो आप 187 रुपये के रिचार्ज पे प्रतिदिन 2 GB डेटा का असीमित कॉल 28 दिन तक लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये फासला तो काफ़ी ज़्यादा है। जहां पे जियो 25% की अपनी कीमतों पर बढ़ोतरी कर रहा है, वहां BSNL 25% का डाउन यानी कि पहले में ही दे रहा है। तो दोस्तों, अगर हमारे लिए ये BSNL का टावर लग जाता है तो ये तो हम मोबाइल यूज़र के लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा और एक काफ़ी खुशी की बात भी होगी। BSNL ने अपने 4G नेटवर्क को मजबूत करने और देश भर में फैलाने के लिए टाटा समूह के साथ एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है और इस साझेदारी के तहत टाटा समूह BSNL के लिए 4G नेटवर्क बिछाने का काम करेगा, जिससे BSNL अपने कंपटीटर जियो और एयरटेल को टक्कर देने की स्थिति में आ जाएगा। इसके साथ ही BSNL ने अपने रिचार्ज प्लान की कीमतें भी पुराने स्तर पर बनाई रखी है, जिससे ये यूजर्स के लिए एक किफ़ायती विकल्प बना हुआ है। BSNL के विभिन्न प्रीपेड प्लान जैसे कि 28 दिनों की वैधता के साथ कई आकर्षक बेनिफिट्स भी प्रदान किए जाएंगे, जो कि आप लोगों के लिए सबसे शुरू में तो काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। लेकिन हम सब के मन में एक सवाल और आ रहा है कि BSNL ने टाटा समूह को आखिरकार ठेका क्यों दिया है। तो BSNL ने अपने 4G नेटवर्क को देश भर में फैलाने और मजबूत करने के लिए टाटा समूह को ठेका इसलिए दिया है क्योंकि टाटा समूह के पास इस काम के लिए आवश्यक तकनीकें हैं और स्पेशलिटी भी है और ये काफ़ी विश्वासी लोग। और एक बात भी है कि BSNL का टावर तो पहले से है, तो क्या आखिरकार BSNL का जो 4G नेटवर्क आ जाएगा उसके बाद ये नेटवर्क बेहतर हो जाएगी? तो जी हाँ, टाटा समूह के साथ साझेदारी के बाद BSNL का 4G नेटवर्क अधिक कामगार और मजबूत होने वाला है, जिससे यूजर्स को बेहतर सेवा और अनुभव भी मिलेगा। BSNL के 28 दिन वाले वैधता प्लान की कीमत भी काफ़ी डाउन में चलेगी। तो दोस्तों, अगर BSNL का टावर लग जाता है तो ये तो हमारे लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। तो क्या आपको लगता है कि BSNL का टावर लगना चाहिए? तो आप हम कमेंट में ज़रूर बताना।